हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सूमोकोड मेडिसिन के बारे में। सूमोकोड टैबलेट बेसिकली बहुत सारे डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसमें से ज़्यादातर लोगों ने इसका कभी ना कभी यूज किया होगा। सूमोकोड यह है, इसका ब्रांड नेम है। दोस्तों, इसके एक्टिव कंटेंट के बारे में बात करेंगे। सूमोकोड टैबलेट एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है क्योंकि इसमें 4 इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अब आगे हम इस वीडियो में इन सभी इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करेंगे। सूमोकोड टैबलेट में पहला इंग्रेडिएंट्स है फिनाइलेप्रिन 5 mg। फिनाइलेप्रिन एक अल्फा 1 एड्रेनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट है। दोस्तों, फिनाइलेप्रिन का मुख्य डिकंजेस्टेंट के रूप में यूज किया जाता है, चाहे नाक कोल्ड की वजह से बंद हो या एलर्जी या फिर साइनस की वजह से। इसका मुख्य इस्तेमाल नाक को खोलने के लिए किया जाता है। इसके अलावा फिनाइलेप्रिन का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर बढ़ाने के लिए और बवासीर को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। फिनाइलेप्रिन एक सामान्य साइड इफेक्ट में चक्कर आना, उल्टी आना और सिर दर्द शामिल है। दोस्तों, एक इम्पोर्टेंट बात, फिनाइलेप्रिन पर अभी तक यह स्पष्ट नहीं हुआ है कि यह गर्भावस्था या स्तनपान में सेफ है, इसलिए इस दवा का इस्तेमाल खुद से ना करें और यह दवा डॉक्टर की देखरेख में ही लें। सूमोकोड में नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डाइफिनेहाइड्रेमाइन 25 mg होता है। डाइफिनेहाइड्रेमाइन एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है। डाइफिनेहाइड्रेमाइन का मुख्य रूप से एलर्जी, अनिद्रा और सर्दी के लक्षणों के इलाज में करते हैं उपयोग किया जाता है। इस मेडिसिन का प्रेगनेंसी में कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। सूमोकोड में नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स में कैफीन 30 mg होता है। कैफीन एक एल्कलोइड नार्कोटिक ड्रग है। कैफीन सेंट्रल नर्वस सिस्टम को उत्तेजित करती है और दिमाग को अलर्टनेस महसूस करवाता है। कैफीन आपकी एकाग्रता बढ़ाने में मदद करती है। युवा लोगों में कैफीन की खपत उनकी मस्तिष्क की कार्य क्षमता, कनेक्टिविटी में सुधार करती है और कार्यों को जल्दी करने में मदद करती है। जब आपको पर्याप्त नींद नहीं आती है तो आपके सिर दर्द होने लगता है या फिर आपको तनाव के कारण सिर में दर्द होने लगता है तो आपको कैफीन का सेवन करना चाहिए। इसमें मौजूद कैफीन आपके एडेनोसाइन रिसेप्टर के स्तर को बढ़ाकर सिर दर्द में राहत दिलाती है। इसलिए सूमोकोड टैबलेट लेने के बाद आपको अलर्टनेस एवं सिर दर्द महसूस नहीं हो। सूमोकोड टैबलेट में नेक्स्ट इंग्रेडिएंट पैरासीटामोल होता है। पैरासीटामोल एक नॉन स्टेरॉयडल ड्रग है। यह उन विशेष केमिकल मैसेंजरों को निकलने से रोकता है जिसकी वजह से दर्द और बुखार की समस्या होती है और इस तरह यह दर्द और बुखार से राहत दिलाने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल सिर दर्द, माइग्रेन, नसों का दर्द, दांत दर्द, गले में खराश, पीरियड्स में होने वाला दर्द, गठिया, मांसपेशियों में दर्द और जुकाम के इलाज में किया जाता है। सूमोकोड टैबलेट के सामान्य साइड इफेक्ट मिचली आना, उल्टी, अनिद्रा, नींद में कठिनाई, चक्कर आना, मस्तिष्क और शारीरिक गतिविधियों को तालमेल में दिक्कत, सिर दर्द, दवा खाने के बाद आने वाली नींद, एकाग्रता में असमर्थ, चिड़चिड़ापन, झटके लगना, डायरिया, मुंह में सूखापन, थकान और धुंधलापन, ये सब इसके सामान्य साइड इफेक्ट्स होते हैं। अगर ये साइड इफेक्ट्स आपको दिखाई दें तो तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह